वेलकम टू द एवरीडे कंज्यूमर गाइस। और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं JBL Go 2 ब्लूटूथ स्पीकर। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। करते हैं इसको अनबॉक्स और देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। सो गाइज ये है JBL Go 2 स्पीकर। आप देख सकते हैं JBL की ब्रांडिंग, ब्लूटूथ लिखा है यहाँ पे और साथ में 5 आवर्स ऑफ बैटरी। अब बॉक्स की साइड में देख लेते हैं क्या लिखा है। बॉक्स की साइड में लिखा है पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर और दूसरी साइड लिखा है ग्रैब एंड गो। तो बॉक्स के पीछे कुछ फीचर्स दिए गए हैं, 5 आवर्स ऑफ प्लेबैक, IPX7 वाटरप्रूफ और इसके अलावा स्पीकर फ़ोन। तो ये 3 फीचर्स इसके दिए गए हैं। इसको ख़रीदा है मैंने Amazon.in से 1999 का और बॉक्स पे जो इसका प्राइस है वो है 2999। ये फ्लिपकार्ट और Amazon दोनों पे अवेलेबल है। दोनों के ही लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, आप वहाँ जाके ख़रीद सकते हैं। और अगर आप चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक से आप इसे खरीदिए, उससे चैनल को हेल्प मिलेगी। फटाफट से कर लेते हैं बॉक्स को अनबॉक्स और देखते हैं हमें इसमें क्या क्या मिलता है। तो बॉक्स में सबसे पहले हमें मिलता है स्पीकर। आप देख सकते हैं JBL लिखा है स्पीकर पे और बहुत ही अच्छा लग रहा है ब्लू कलर में। तो इसको निकाल लेते हैं बॉक्स में से। तो ये है स्पीकर। अब देख लेते हैं इसके अलावा हमें और क्या मिलता है इस बॉक्स में। तो बॉक्स के अंदर एक और छोटा सा बॉक्स मिलता है, इसको भी खोल लेते हैं। तो इस बॉक्स में हमें मिलती है एक USB केबल, माइक्रो USB केबल ऑरेंज कलर की। इसके अलावा हमें मिलती है कुछ डॉक्यूमेंटेशन, इसको खोल के देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें मिलता है एक वारंटी कार्ड और कुछ डॉक्यूमेंटेशन है साथ में। इसके अलावा एक मैनुअल मिलता है JBL Go 2। तो इसको रख देते हैं साइड में और देख लेते हैं स्पीकर को, और स्पीकर का एक फिजिकल ओवरव्यू ले लेते हैं। तो अब देख लेते हैं स्पीकर को। सामने की तरफ JBL की ब्रांडिंग है जैसा कि आप देख सकते हैं, और इसकी लुक बहुत ही एलिगेंट है, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं बटन्स हैं, पावर ऑन एंड ऑफ, ब्लूटूथ, वॉल्यूम रॉकर्स, फ़ोन पिक करने के लिए और नेक्स्ट के लिए। और लेफ्ट साइड में कुछ भी नहीं मिलता हमें। और राइट साइड में आप देख सकते हैं लिखा है Go 2। और इसको खोलेंगे तो इसके नीचे कुछ पोर्ट्स मिलेंगे हमें। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑक्स और चार्जिंग पोर्ट दोनों हैं इसके नीचे। ये IPX7 वाटरप्रूफ स्पीकर है। पीछे की तरफ भी हमें JBL लिखा हुआ मिल जाता है जो कि इसमें एनग्रेव्ड है, और नीचे की तरफ हमें 4 स्टड्स मिल जाते हैं जो कि एंटी स्किड हैं। और इसके अलावा ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये वाटरप्रूफ है, IPX7 इसकी रेटिंग है। तो अगर इसके ऊपर पानी भी गिर जाए, आप पानी में भी डाल दें इसको, तो ये ख़राब नहीं होने वाला। तो ये इसकी एक खासियत है। इसके अलावा अब इसको ऑन कर लेते हैं, अपने फ़ोन के साथ पेयर कर लेते हैं और इसमें चलाते हैं कुछ गाने और देखते हैं कि इसकी ऑडियो आउटपुट कैसी है। तो अब फ़ोन को कर लेते हैं पेयर और चलाते हैं इसमें कुछ ट्रैक्स। स्पीकर के ऊपर जो बटन है ब्लूटूथ वाला, उसको आपने दबाना है। उसको दबाते ही आपके अवेलेबल डिवाइसेस में JBL Go 2 लिखा आ जाएगा, और उसके बाद आप JBL Go 2 पे क्लिक करेंगे तो पेयरिंग स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पेयर हो गया है, JBL Go 2 पेयर्ड डिवाइसेस में आ गया है। तो अब चलाते हैं इसमें कुछ ट्रैक्स और देखते हैं कि इसकी ऑडियो आउटपुट कैसी है।
do spirits say? What do spirits say in the darkest days? What do spirits say? What we do here is go back, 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 back. With this whole work from home situation, तो ये थी JBL Go 2 की अनबॉक्सिंग और ऑडियो टेस्ट। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने प्रॉपर एक इसका ऑडियो टेस्ट किया और अनबॉक्सिंग करी। तो मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो इसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं छोड़ दूंगा, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। अगर आप इसको मेरे लिंक से खरीदेंगे तो चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट मिलेगा और मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूँगा। और आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक और ट्विटर दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने छोड़ दिया है, आप वहाँ जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मैं मिलूँगा आपको अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, बाय बाय।